कल F1 रेस के बाद नंबर आया डुगू को रिमोट कंट्रोल कार चलवाने का। सबसे पहले पेमेंट की और फिर जब अंदर पहुंचे तो डुगू को कार सेलेक्ट करनी थी। डुगू ने उन कार्स में से टैंक सेलेक्ट किया। टैंक को ट्रैक पर रखते ही डुगू लग गया रिमोट से टैंक को चलाने के लिए। डुगू टैंक को इजीली टर्न तो करवा पा रहा था, बट स्ट्रेट चलाने में उसे प्रॉब्लम हो रही थी। तो सोचा क्यों ना टैंक की जगह कोई और गाड़ी ली जाए। अब उसने 4x4 थार सेलेक्ट की। रिमोट से थार को वो इजीली मैनेज कर पा रहा था। स्ट्रेट जाने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही थी, ना बैक आने में कोई प्रॉब्लम थी, बट टर्न करने में उसे बहुत ज्यादा दिक्कत लग रही थी। डुगू ने ट्राई तो बहुत किया, बट रिमोट कंट्रोल से कार को कंट्रोल ही नहीं कर पा रहा था और वो रिमोट रखकर गुस्सा होकर वहां से निकल गया वापस घर जाने के लिए।